अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों? ठीक हो? फिट हो तो वैसे ठीक है। मेरा नाम कलीम दोस्तों यूट्यूब चैनल हाजी साहब। दोस्तों अज बेहतरीन भी एपीजी मौसम बनया खड़ा है। बारिश के रुकण के बाद मौसम बहुत ही खूबसूरत बनया खड़ा है। तो थोड़ा मौसम भी दिखाने हैं बारिश के रुकण के बाद जाके किमें सऊदी अरब के मतलब किहो जी मौसम बन वेंदा बारिश के रुकण के बाद, क्योंकि पाकिस्तान है ना मिट्टी, इतना सऊदी अरब रेत रेत ते मिट्टी में फ़र्क है। तो यो को थोको असां दिखावण चाहते हैं कि रेत होवे तो क्या निज़ाम होंदे, जे मिट्टी होंदी है तो मिट्टी का हाल तो तुम आप ही दे दो ना पाकिस्तान दे विच। ते इतना रेत का थोक माहौल लिखते हैं, यानी जितना बारिश आवे सारी रात तकरीबन बारिश आंदी रह गई है। पानी रोडों के उत्ते अजा तक भी खड़े थे, लेकिन उतना क्या नहीं जितना रेत है। थोड़ा जहा तो पानी दिखा देवा, देखो ये पानी ईडो खड़े दिया, ईडो भी तो दिखा देवा, ईडो ही खड़े दिया। ये देखो ठीक है दोस्तों। तो मैं हूँ में निकलता पाया बाहरों का गेट का तो थोड़ा जहा विजिट करवावा चाह कि ये किंजा गेट है। ये गेट है दोस्तों, ये देखो तो ये बाहरों सड़क है भी तो सर्दी है जी वजह को मैं तो दोस्तों मैं निकलता अपनी जगह को। तो मैं अपनी जगह तो निकलन के बाद बाहरों सड़क के उत्ते बहुत सारा पानी जमा थिया खड़ा है। जोड़ के वो तो दिखे पानी जरा जमा थिया खड़ा है, कितनी जमा थिया खड़ा है। जै मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर गिनो, तो वीडियो को लाइक तो चंगा चंगे कमेंट कर गिनो। तो फला तो दिखे आए पानी पानी पानी। अगे भी बारिश आंदी है दोस्तों, इतनी पानी कहना होंदा जितनी हुण इतना पानी जमा दिया गया बारिश का। तो दिखे आए पानी जा राह कोई नहीं गाड़ी दे टप्पण का। इन रोड के उत्ते हुण गाड़ियां कहीं नहीं आंदियां पियां, घट वध कोई है कदी गाड़ी आंदी है। जरे ज्यादा मजबूर होंदा ना उन्होंने गाड़ी आंदी है तो वो जा भी मतलब पी आना। वो भी थोक दिखाते हैं जो पानी कितनी है। देखो दोस्तों ये है गाड़ी आंदी भी है, ये गाड़ी को देखते हैं किड़े वेंदी है किड़ो वेंदी है, ये मन इडो फिरी वेंदी। दोस्तों थोड़ा को हुण कहते पानी आओ गाड़ी इडो फिरी वेंदी है। देखो गाड़ी वो इडो फिर गई है। तो थोड़ा को हुण दिखाते पानी, थोड़ा को पानी दिखाते पे जरा रोड से खड़े थे पानी बारिश का। इतना दोस्तों झेक ही ना हिंदी वजह को पानी इतना खड़ गए क्योंकि तले रेत तो घना है। ये तो सड़क बड़ी पी पक्की हिंदी वजह को इतना पानी खड़ गए। मैं तो आपको दिखा दूँ पानी ये देखो दोस्तों। तो मैं दोस्तों एक साइड को वेंदा पिया क्योंकि सड़क के उत्ते पानी है सारा, मैं उडो तो मैं वन नहीं सकता, मैं इं साइड को वेंदा पिया। ये शोर है गाड़ी टैंकी आंदी पे। तो दिखाते हैं दोस्तों रोड की ढाई पैर का पानी दिखाते हैं। जुड़े रहना वीडियो के नाल, वीडियो को देखना पूरा पूरा। यहाँ बस थोड़ा जहा सफ़र ब्याह रह गए तो पानी दिखाते हैं। पानी देखो तुम कितनी पानी है रोड के उत्ते। ये तो तुम देख ही किता थोड़ा जहा पानी, लेकिन मैं दो वाला मैं मजीद दिखे दवा ही पानी की आधा च खड़ गए। पानी की आधे खड़ के तो मैं पानी दिखे दवा ज्यादा उत्ते जितों तक पानी दिखाना है। पानी किमें चलता वै तो कहते पे पानी
ਇਹ ਰੜੇਗਾ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਹੀ ਵੇ ਪਾਣੀ, ये पानी पानी सारा पानी है, वो तोड़ तक आखिर तक पानी है। रड़ेगा दोस्तों पानी पानी, इडो भी पानी है, ये सारा पानी इडो भी पानी है। इडो है सही टेंगलो मदरा ने, इडो ही मदरा ते इडो ही मदरा डेगिनो ते ए माया। तो दोस्तों उम्मीद करना मेरी वीडियो थोकू चंगी लगी होगी। जो मेरी वीडियो थोकू चंगी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजम करना है। भला मिलते हैं अगली वीडियो नाल।